हेलो फ्रेंड्स। आज हम समझेंगे नक्स वोमिका मेडिसिन रेस्पिरेटरी सिस्टम में कितना अच्छा काम करती है। तो यदि आपने पहले दो पार्ट नक्स वोमिका के नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहें तो देख सकते हैं। नक तो नाक से शुरू करें। नाक के एडिनॉइड्स हो गए, नाक के पीछे का हिस्सा सूज गया है, गले का पीछे का हिस्सा सूज गया है, तो नक्स वोमिका बहुत अच्छी मेडिसिन है। बच्चों में अक्सर सूज जाता है और ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है और श्वास लेने में दिक्कत होती है। बच्चों का नाक बंद हो, श्वास लेने में दिक्कत हो तो नक्स वोमिका ए ग्रेड मेडिसिन है। फिर रेशा भरने लगे नाक के अंदर, जुकाम हो जाए तो जुकाम की ए ग्रेड मेडिसिन है नक्स वोमिका। सुबह के समय बढ़ता है, हवा लग जाए तो बढ़ता है, ठंड लग जाए, ठंड बढ़ जाए तो रेशा जुकाम हो जाता है। तो ठंड लगने से अगर रेशा जुकाम हो जाए तो नक्स वोमिका उन मेडिसिन में से हैं जो सबसे पहले सोची जाती है ना। अभी पीला डिस्चार्ज या थिक डिस्चार्ज अभी नहीं हुआ है, बिल्कुल पानी बहता है, तब नक्स वोमिका स्टार्टिंग के फेज में। रेशा जुकाम है, साथ में खांसी है, कटिंग द हेयर यानी कि ठंड लग गई है, फ्लुएंट डिस्चार्ज आ रहा है दिन में, सुबह के टाइम, उठने के एकदम बाद रेशा जुकाम आ रहा है, तो रेशे जुकाम की ठंड लगने से नक्स वोमिका बहुत अच्छी मेडिसिन है। तो रेशा हो गया लेकिन डिस्चार्ज नहीं आ रहा है, तब भी नक्स वोमिका मेडिसिन है। फ्लुएंट डिस्चार्ज है तब भी मेडिसिन है। या दिन के समय फ्लुएंट हो रहा है, रात के समय सूख जा रहा है, रात के समय डिस्चार्ज नहीं हो रहा, तब हो रहा है ना। खाने के बाद बढ़ता है, खाने के बाद इसकी प्रॉब्लम्स काफ़ी बढ़ती है ना। डाइजेस्टिव सिस्टम में भी हमने पढ़ा, इंडाइजेशन की बहुत अच्छी मेडिसिन है, खाने के बाद बढ़ती है। तो जुकाम के साथ बुखार भी हो गया, नक्स वोमिका उसको भी कवर करेगी। गला खराब हो गया उसको भी कवर करेगी। डिस्चार्ज अगर एक्सकोरिएटिंग है, छील दे रहा है नाक के आगे के हिस्से को, तब भी नक्स वोमिका काम करेगी। रेशे जुकाम के साथ दिमाग भी, सिर भी भारा हो गया, नक्स वोमिका मेडिसिन। वाटरी डिस्चार्ज है, नाक से खून निकल रहा है और नाक के अंदर खारिश हो रही है, टिकलिंग हो रही है, तब नक्स वोमिका मेडिसिन। नाक बंद हो गया, इसकी बहुत ए ग्रेड मेडिसिन है। रात के समय नाक बंद हो जाता है, बच्चों का बंद हो जाता है। जो बच्चे दूध पी रहे हैं मदर का, उनका नाक बंद हो जाता है रात को, नक्स वोमिका ठीक कर देती है। रात को नाक बंद हो जाता है, साथ में अंदर रेशा है, तब नक्स वोमिका मेडिसिन। छींकों को भी ठीक करती है। सुबह उठते सार बिस्तर में छींकें शुरू हो जाती हैं और फ्रीक्वेंट छींकें आती हैं, नक्स वोमिका मेडिसिन है। स्नफल्स है, बच्चों के नाक बंद हो जाते हैं, उनकी बहुत अच्छी मेडिसिन है। न्यू बॉर्न्स के नाक बंद हो जाते हैं, बहुत अच्छी मेडिसिन है रेशे जुकाम के साथ। तो सेंसिटिव है ना, तो हमने पढ़ा था इसे नक्स वोमिका का कि सेंसिटिव थ्रू एंड थ्रू है। फ्लावर्स की खुशबू के प्रति सेंसिटिव है, स्ट्रॉन्ग स्मेल आ रही है उसके प्रति सेंसिटिव है। गले में भी चोकिंग फील होती है, कंस्ट्रिक्टिंग फील होती है जब गले को क्लियर करता है तो चोकिंग फील होती है। तो गला बंद होता है, फॉलिंग अस्लीप, जब सोने लगता है तो गला बंद हो, सोते वक्त नाक बंद हो जाए, गला बंद होने लगे, तो नक्स वोमिका मेडिसिन। डिस्पोजिशन टू हॉक, गला के क्लियर करते हैं ना हॉक करके, तो नक्स वोमिका मेडिसिन गले में रेशा ठीक करेगी। तो ऐसे लगता है कुछ फंसा हुआ गले में, तब नक्स वोमिका मेडिसिन। रेशा हो गया गले में दर्द हो गई, तब नक्स वोमिका मेडिसिन है ना। और गले में दर्द हो तो गले में कान से जो ट्यूब्स आती हैं वो भी गले के साथ, फेरिंग्स के साथ अटैच्ड हैं, तो वहाँ पे भी, कान में भी एक्सटेंड कर रही है पेन, तब नक्स वोमिका मेडिसिन। ठंडी हवा लग गई उसके बाद हो जाए, गले में रफनेस है, तब नक्स वोमिका मेडिसिन। स्क्रैपिंग है, कुछ छील रहा है कुछ ऐसे उखाड़ना पड़ रहा है, तब नक्स वोमिका मेडिसिन। कांस्टेंट डिस्पोजिशन टू स्वेलो, बार बार स्वेलो करने की इच्छा और स्वेलो करने में भी दिक्कत है, तब नक्स वोमिका मेडिसिन। तो नाक में, फिर गले में, लेरिंग्स ट्रेकिया में, श्वास नली में, छाती के ऊपर के हिस्से में, बीच में और गले में रेशा हो, जकड़न महसूस हो रेशे की वजह से, एयर पैसेजेस के अंदर इरिटेशन हो,
गले के ऊपर के हिस्से में, नीचे के हिस्से में, छाती के ऊपर के हिस्से में यानी कि ट्रेकिया में दर्द हो तब नक्सोमी का मेडिसिन, है ना। लेरिंग्स में रफनेस है, स्क्रैपिंग है, वही हमने पढ़ चुके हैं। टिकलिंग हो रही है एयर पैसेजेस में, तो और अगले रूब्रिक्स आगे स्पीच में प्रॉब्लम है, स्टैमरिंग है, ततलाता है, तब नक्सोमी का मेडिसिन। थिक स्पीच हो गई है या आवाज़ निकल नहीं रही, अगर ब्रेन स्ट्रोक हो गया या ब्रेन की कोई नस फट गई या ब्रेन की सप्लाई रुक गई है, उसके बाद ऐसा हुआ था अटैक और उसके बाद गले से आवाज़ निकलनी बंद हो गई, तब नक्सोमी का मेडिसिन है। खांसते खांसते श्वास ना आए, तब नक्सोमी का मेडिसिन है। या बच्चों के अंदर श्वास लेने में दिक्कत हो, खांसी के साथ दिक्कत हो और पेट की प्रॉब्लम के साथ अगर श्वास लेने में भी दिक्कत है, गैस के साथ श्वास लेने में भी दिक्कत है, गैस रुक गई है और श्वास लेने में दिक्कत आ रही है, तब नक्सोमी का मेडिसिन गैस को क्लियर कर देती है। इंडाइजेशन की भी ए ग्रेड मेडिसिन है नक्सोमी का। तो श्वास बिल्कुल रुक जाए, चाहे छाती में कंजेशन की वजह से, चाहे इमोशंस की वजह से, गैस बढ़ने की वजह से, हाइपोकॉन्ड्रिया में पेट के ऊपर के हिस्से में दर्द की वजह से, दर्द के साथ साथ कमर में दर्द के साथ, पेट में दर्द के साथ श्वास अगर रुक जाए, छाती खड़-खड़ करे, तब नक्सोमी का मेडिसिन है ना। तो लेरिंग्स ट्रेकिया की बहुत अच्छी मेडिसिन आ गई, खांसी की बहुत अच्छी मेडिसिन है। सुबह के समय ज़्यादातर बढ़ती हैं प्रॉब्लम्स, सुबह के समय बिस्तर में खांसी शुरू हो गई, उठते सारे शुरू हो गई, है ना। और ठंडी हवा लगने के बाद अगर रेशा जुकाम हो जाए तो नक्सोमी का मेडिसिन ठीक करेगी। खांसी आ रही है और अस्थमेटिक है, श्वास लेने में दिक्कत आ रही है, साथ में रेशा हो जा रहा है और जैसे ही ठंड बढ़ी या ठंडे हो गए तब प्रॉब्लम और बढ़ गई। दौरा उठता है खांसी का, दांत निकल रहे हैं तब खांसी आ गई, बिल्कुल सूखी खांसी है तब भी नक्सोमी का मेडिसिन, सूखी खांसी के साथ बुखार हो गया तब नक्सोमी का मेडिसिन। खाने के बाद इसकी प्रॉब्लम बढ़ती हैं तो खाने के बाद खांसी बढ़ गई, बुखार के दौरान अगर खांसी बढ़ जाए तब नक्सोमी का मेडिसिन। खांसते खांसते सिर को पकड़ लेता है, ऐसी खांसी होती है, तब नक्सोमी का मेडिसिन। होम्योपैथी तो लक्षणों से चलेगी, जितने लक्षण मैच होंगे तब पेशेंट क्योर होगा, लक्षण मैच करने में अगर चूक हो गई तो फिर फेल हो जाते हैं ना। तो ये इतने सारे लक्षण दिए हैं, तो लक्षण मैच करके नक्सोमी का ठीक कर देगी, है ना। कुछ एक लक्षण टोटैलिटी, सारे ना भी मैच हो गए हुए, मेजॉरिटी मैच हो गई लक्षणों की तो ठीक कर देगी। इरिटेशन हो रही है एयर पैसेजेस में, चलता है तो छाती में दर्द होती है खांसी के साथ, या छाती जब हिलती है तब प्रॉब्लम बढ़ती है। पेनफुल कफ है, प्रॉक्सिज्मल दौरा उठता है खांसी का सुबह के समय बिस्तर में या उठने के जस्ट पहले तब हो जाती है। सफोकेटिव खांसी है। वायलेंट खांसी सुबह के उठते ही तो बार बार, इसको बहुत ज़्यादा अलग अलग तरह से रूब्रिक्स में दिया हुआ है, तो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। सुबह उठते सारे खांसी हो और गर्म चीज़ों से, पहले भी जिक्र हुआ था पिछले पार्ट में, गर्म चीज़ों से इसको आराम मिलता है और ठंडी चीज़ से प्रॉब्लम बढ़ती है ना। तो ये लक्षण अगर मैच होगा तब नक्सोमी का ठीक करेगी। ठंड से प्रॉब्लम बढ़ी है, गर्म चीज़ कुछ भी ले ले तो कुछ टिका आ जाता है, आराम लग जाता है। एकदम काली खांसी है, वूप आता है, वूपिंग कफ है, तब नक्सोमी का मेडिसिन। खांसते खांसते चाहे खून ही क्यों ना आ जाए मुंह से तो उसको भी ये ठीक कर देती है ना। परफ्यूज एक्सपेक्टोरेशन है, बहुत ज़्यादा रेशा निकल रहा है, मुंह का टेस्ट खट्टापन है, साथ में कुछ एक्सपेक्टोरेशन है, तब नक्सोमी का मेडिसिन। छाती में रेशा हो गया, कंजेशन हो गई, तब नक्सोमी का मेडिसिन है। छाती में जकड़न हो गई, टाइटनेस हो गई, साथ में फ्लैटुलेंस है, छाती में जकड़न के साथ नक्सोमी का मेडिसिन, क्योंकि डाइजेस्टिव सिस्टम की बहुत अच्छी है। छाती से ब्लीडिंग होने लग पड़ी, ड्रंक कार्ड्स की ये ग्रेड मेडिसिन है, पहले जिक्र कर चुका। अब्यूज़ ऑफ ड्रग्स की बहुत अच्छी मेडिसिन है पिछले पार्ट्स में। तो छाती से खून आए
छाती में दर्द हो, पेल्पिटेशन, हार्ट की धड़कन बढ़ जाए, चाहे कॉफ़ी के बाद भी पड़ा था सूट नहीं करती या प्रॉब्लम्स बढ़ती हैं, हालांकि कॉफ़ी बार बार पीते हैं, स्टिमुलेंट इनको लेना पड़ता है कुछ ना कुछ, चाहे कॉफ़ी या अल्कोहलिक ड्रिंक, तो पेल्पिटेशन हार्ट की इंक्रीज हो जाए तब नक्सोमी का मेडिसिन। और लास्ट स्लाइड आज की, पेल्पिटेशन हार्ट में डिनर के बाद हो जाए तब, खाना खाने के बाद इसकी प्रॉब्लम्स अधिकतर बढ़ती हैं। कंपी उठे छाती में, हार्ट में वीकनेस और टायर्ड फीलिंग आ गई, छाती में वीकनेस महसूस हो, तब नक्सवामी का मेडिसिन। तो थैंक यू दोस्तों, थैंक यू सो मच, होपफुली आप समझे होंगे। ठंड लग गई, रेशा जुकाम हो गया, नक्सवामी का प्लांट किंगडम की मेडिसिन है, बिल्कुल सेफ है। 30 की 2-2 घंटे बाद भी आप दे सकते हो, ज़्यादा प्रॉब्लम है, नहीं तो दिन में 3-4 बार ही दे दो, 4-5 दिन आराम से दे सकते हो। अगर मेडिसिन आपने नहीं भी सिलेक्ट सही की है तब भी इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, कुछ इफ़ेक्ट आता भी है, ज़्यादा ही आपने दे दी है, 1-2 दिन बंद करोगे इफ़ेक्ट चला जाएगा, तो कोई बॉडी में इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं रहेगा। तो घर में रखो और देनी शुरू करो, है ना। तो नक्सवमी का 30 ठंड में लग गई तो रिपीटेडली आप एक्यूट केस में दे सकते, तो अगले पार्ट भी ज़रूर देखिएगा। थैंक यू सो मच।